तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फैक्ट्स ऑफ वर्ल्ड की दुनिया में। तो दोस्तों, अगर आपको लगातार छींक आए और आप इससे बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाए तो प्लीज़ दोस्तों, आप ये टिप ज़रूर से फॉलो करें। और दोस्तों, लेकिन तभी करें जब आपको कंटिन्यू छींक आए और आप परेशान हो जाए। अपने जीभ को दांतों के पीछे से ऐसे दबा दें लगभग 30 सेकंड के लिए, और फिर देखिए आपकी छींक पक्का रुक जाएगी। ट्राई करना, और असर हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना। हम बहुत ही मेहनत करते हैं वीडियो बनाने के लिए, लेकिन आपको कोई रिस्पॉन्स नहीं आता।